ये लो आपका शॉप पूरा यहाँ मिलेगा सब कुछ, जो अफोर्डेबल स्टोर। आज आपके लिए स्ट्रेटनर, हेयर ड्रायर, क्रिम्पर, रोलर और कॉम लेकर आए हैं। स्ट्रेटनर का कॉम बेहतरीन कंपनी है, बेहतरीन वैरायटी है, ये सारी की सारी अच्छी मशीन है ये ना। अच्छा, मैं आपको बताऊंगा कि किसके प्राइस लो हैं, किसके प्राइस हाई हैं, किस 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 रेट में ये मार्केट में चलती है, ये मैं आपको सब बताऊंगा डिटेल में। और क्वालिटी भी मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। जिसको पसंद आ रहा है वो स्क्रीनशॉट ले और दिए हुए नंबर पे रब्ता कर ले, आपका ऑर्डर डिलीवर करवा दिया जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी हमारी अवेलेबल है ऑल पाकिस्तान। अभी हम स्टार्ट करते हैं सबसे यूनिक आइटम, 2-in-1 हेयर स्ट्रेटनर और रोलर। नोवा कंपनी का है ये, बेहतरीन कंपनी है। और मज़े की बात, काम बहुत अच्छा है, का वर्किंग जो है बहुत अच्छी इसकी वर्किंग है। की वर्किंग बहुत ज़बरदस्त है, ये आइटम बहुत चलता है। ये स्ट्रेटनर है और ये इसको बंद करके लॉक कर देंगे आप तो ये रोलर हो जाएगा। ये इसका बटन है ऑन ऑफ का, यहाँ लाइट ऑन हो जाएगी। चीज़ बेहतरीन है, ये वायर वगैरह भी बेहतरीन है। ये मार्केट रेट कम से कम इसका 1500, 1200, 1300, 1400 और इसका ये प्राइस है। अगर आपको हम इससे और कम में देंगे, आप हमसे रब्ता करिएगा, इंशाल्लाह आपको। अगर आपको होलसेल में चाहिए तो होलसेल में भी देंगे हम आपको। अगर सिंगल पीस चाहिए तो हम आपको सिंगल पीस भी होलसेल रेट में देंगे इंशाल्लाह। अच्छा, मैं आपको दूसरी चीज़ दिखाता हूँ। कीमी की स्ट्रेटनर है ये। पिंक कलर है, 220 इसका टेम्परेचर है। बेहतरीन कलर है, बेहतरीन मशीन है ये। ऑन ऑफ का बटन ये है। क्वालिटी वगैरह बेहतरीन है। अच्छा, इसका मार्केट में रेट जो है 2000, 2200, 1800, 1900, तो हम आपको इससे भी कम में आपको ये आइटम देंगे इंशाल्लाह। सिंगल पीस चाहिए या ज़्यादा पीस चाहिए, रेट आपको हम होलसेल ही देंगे। दिए हुए नंबर पे आप जो है रब्ता करिएगा, व्हाट्सएप नंबर पे। कैश ऑन डिलीवरी हमारी ऑल पाकिस्तान अवेलेबल है। ये रिमिंगटन का है, 2-in-1 है ये। स्ट्रेटनर रोलर दोनों है, बेहतरीन आइटम है ये। बहुत खूबसूरत आइटम है ये। 220 टेम्परेचर है इसका। ये राड और ये राड दोनों गर्म होती है, हीट होती है ये। इससे आप स्ट्रेट कर सकते हैं और इसको जो है आप रोल कर सकते हैं इससे। ये मशीन भी बेहतरीन मशीन है, काफ़ी इसका रिव्यू अच्छे हैं। ये भी मार्केट में 2000, 2200, 2400 इस तरीके से सेल होती है। हमारे पास आपको इससे भी कम रेट में ये आपको मिल जाएगी। जो आपको पसंद आ रही है स्क्रीनशॉट लें, आप हमें सेंड करें, आपको हम ये डिलीवर करवा के देंगे इंशाल्लाह। बेबी वर्सेस की ये मशीन है स्ट्रेटनर। जो मशीन इसकी 750 टेम्परेचर है इसका। ये इसकी प्लेट है, इस तरीके से ये सेट होती है। बेबलिस कंपनी बहुत शानदार कंपनी है। और मज़े की बात, टेम्परेचर इसका अच्छा है, स्ट्रेट बहुत अच्छा करता है ये।
ये भी मार्केट में 2200, 2000, 2100, 2400 इस तरीके से सेल होती है। हम आपको होलसेल रेट में देंगे, बेहतरीन रेट में देंगे इंशाल्लाह। आप रब्ता करिएगा, एक बार यकीन करिएगा, एक बार भरोसा करिएगा तो इंशाल्लाह आप बार बार हमसे कांटेक्ट में रहेंगे इंशाल्लाह। रिमिंगटन प्रो का ये स्ट्रेटनर है। अच्छा, थोड़ा वेट आप कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दिएगा चैनल को, और बेल आइकन भी दबा दिएगा, लाइक भी कर दिएगा, कमेंट भी कर दिएगा। और जो आपको जो भी कुछ भी पूछना हो, आप जो है नंबर दिए हुए नंबर पे आप रब्ता करके कुछ भी पूछ भी सकते हैं। देखें, सब्सक्राइब करेंगे आप तो हमारी हिम्मत हौसला बुलंद होगा, तो इंशाल्लाह आपको अच्छे आइटम हम आपको रिव्यू करेंगे और दिखाएंगे, और आप घर बैठे आइटम मंगा सकते हैं। ये रिमिंगटन प्रो का स्ट्रेटनर है, बेहतरीन स्ट्रेटनर है। ये भी डिजिटल है, यहाँ पे आपको वाट शो हो जाएंगे, टेम्परेचर। ये प्लस का ऑप्शन है, ये माइनस का ऑप्शन है। यहाँ से टेम्परेचर बढ़ेगा और यहाँ से टेम्परेचर माइनस होगा। ये ऑन ऑफ का बटन है, ये ऑन ऑफ का बटन है, और ये इसकी प्लेट है। बेहतरीन मशीन है ये लॉक इसका सिस्टम है, लॉक अनलॉक का। ये लॉक हो गया, ये अनलॉक हो जाएगा इस तरीके से। इसका मार्केट में रेट 3000, 3500, 3200, 2800, 1900, 2900 सॉरी, ये रेट है इसका। मगर आपको इससे भी कम रेट में इंशाल्लाह हम आपको ये दे देंगे। अच्छा, ये रिमिंगटन का क्रिम्पर है, बेहतरीन क्रिम्पर है ये। अच्छा, आपको जो चीज़ दिखाई जाएगी वही चीज़ आपको डिलीवर भी करवाई जाएगी, इस बात से आप बिल्कुल मुतमईन रहिएगा। ये क्रिम्पर है रिमिंगटन का, बेहतरीन क्रिम्पर है ये। इसका सिस्टम यहाँ है, 950 इसका आखिरी इसका टेम्परेचर है। ये प्लस होगा, ये माइनस है। ये ऑन ऑफ का बटन है। ये क्रिम्पर बेहतरीन क्वालिटी है, क्वालिटी सबकी अच्छी है। ये सारे आइटम बाहर के स्टॉक होते हैं, ये तभी इनके बॉक्स वगैरह भी थोड़े जो है ख़राब होते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान में भी जो है तकरीबन इसके बॉक्स बनाए जाते हैं। अच्छा, ये जो आपको दिखाया था क्रिम्पर मैंने, ये इसका मार्केट रेट जो है 2600, 2800, 3000 तक का होता है, मगर आपको इससे भी कम में हम आपको देंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये कीमी का क्रिम्पर है, ये आइटम बहुत चलता है कीमी, यकीनन आपने भी यूज़ करा होगा। ये 220 सेंटीमीटर इसका जो है टेम्परेचर है। क्रिम्पर बेहतरीन क्वालिटी है, ऑन ऑफ का बटन है। ये रेड एंड ब्लैक कलर है इसका, बेहतरीन कलर है। ये मार्केट में 1600, 1900, 1800 का सेल होता है। हम इससे भी आपको कम इंशाल्लाह कम में देंगे। अपना ये क्वालिटी चेक करें आप कॉम की। हेयर कॉम जो है, ये स्ट्रेटनर जो होता है, ये बहुत मुश्किल से कुछ अच्छे होते हैं। ये कंपनी बेहतरीन कंपनी है। ये हम आपको अच्छे रेट में और अच्छी चीज़ इंशाल्लाह देंगे। ये क्रिम्पर है, इसके साथ ये भी आइटम होता है। ये देखें आप, ये भी डिजिटल है, यहाँ पे आपको स्क्रीन शो हो जाएगी। ये प्लस टेम्परेचर बढ़ा भी सकते हैं, और यहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। यहीं से जो है माइनस भी होगा टेम्परेचर। ये जो दी हुई है रॉडें, ये हीट होती हैं, और ये जो दिए हुए ना, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। बाल बिल्कुल ख़राब, ये अच्छा लड़के भी, ये जेंट्स भी जो है ये यूज़ कर सकते हैं। ये आइटम बेहतरीन आइटम है, कॉम बेहतरीन क्वालिटी है। वायर भी इसका जो है, आप इसको कहीं भी मूव कर सकते हैं। वायर वगैरह भी अच्छा है। ये मार्केट में 3000, 2500,
2800 इस तरीके से सेल होता है, मगर हम आपको इससे भी कम रेट में आपको इंशाल्लाह देंगे। आप सिंगल पीस लें या ज़्यादा पीस लें, रेट हर बंदे के लिए सेम होगा। अच्छा, ये प्रिंट आपको ये दिखाते हैं, ये कर्लिंग आयरन। ये कर्लिंग आयरन है, फिट है, 200 उसका टेम्परेचर है। ये इसकी रॉड है, बेहतरीन ये काम करती है, वर्किंग इसकी अच्छी है। ये जानते होंगे आप लोग, जिसने ये यूज़ करा है, कैसी चीज़ है, बेहतरीन चीज़ है ये। आपको इसके भी पीस मिल जाएंगे क्वांटिटी में भी, और सिंगल पीस भी आपको मिल जाएगा। रेट बेहतरीन किस्म का आपको रेट देंगे। ये भी 3000, 4000, 3200, 3500 की सेल होती है मार्केट में, मगर हम आपको इससे भी कम रेट में देंगे इंशाल्लाह। कीमी का कर्लिंग आयरन है ये। ये इसका डिजिटल स्क्रीन है इसकी, यहाँ पे इसका जो है टेम्परेचर शो होगा आपको। ये ऑन ऑफ का बटन है। ये जो है इसका क्लिप है, इस तरीके से आपका कटिंग हो जाएगा। मशीन बहुत प्यारी है ये। ये मार्केट में 2400, 2500, 2800 की सेल होती है, मगर हम आपको इससे भी कम रेट पे देंगे इंशाल्लाह। रेट आपको बेहतरीन देंगे इंशाल्लाह। आपको वो रेट आपको इंशाल्लाह कहीं से भी नहीं मिलेगा। ये देखिए रिमिंगटन का जो है, ये आपको ये रॉड मिल जाएगी। 680 इसकी जो है हाई स्पीड है। ये इसकी रॉड है, बेहतरीन। ये चीज़ बेहतरीन है। इसको जो है आप यूज़ करके देखें, बहुत ज़बरदस्त आइटम है ये। आपको ये होलसेल प्राइस में मिलेगा और इंशाल्लाह जो है आपको रेट बेहतरीन मिलेगा। मार्केट में ये 2500, 2800, 3000 की सेल होती है, मगर हम आपको इससे भी कम रेट पे देंगे। ये आपको कर्लिंग आयरन मिलेगी बेहतरीन, जो है आप इसको बिल्कुल बारीक तरीके से कर्लिंग कर सकते हैं। बिल्कुल जैसे घुंघरे बाल करना चाहते हैं तो उस तरीके से ये इसको यूज़ करते हैं। ये अपने बाल जो है इसका जो है ये रॉड को मिली है इस तरीके से। ये इसका हैंडल है। 750 का टेम्परेचर है लास्ट। ये आपको मार्केट से मिलेगी 2800, 2600 इस तरीके से। हम आपको इससे भी कम रेट पे देंगे इंशाल्लाह। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।